ये हमारे हाथ में सैमसंग का मोबाइल है। इसमें चार्जिंग जैक जो है, जिसको चार्जिंग पिन भी बोल सकते हैं, चार्जिंग जैक भी कहीं बोला जाता है। तो इसको लगाने का मैं सही तरीका बताऊंगा। मैं पहले सेट को खोल के रखा था कि ताकि आपका टाइम ज़्यादा ना लगे। देखिए अब मैं अभी हीट लगा रहा हूँ इसको। इस पर ज़्यादा ज़ोर से नहीं उठाना है। जैसे ये बिल्कुल सोल्डिंग से अलग हो जाएगा हीट लगते ही। देखिए ये अलग हो चुका है। अब इसको पहले हम साफ़ करते हैं। देखिए मैं दिखाता हूँ, ये साफ़ है बिल्कुल। आसानी से अगर निकालेंगे तो प्रिंट बिल्कुल साफ़ ही आएगा। सिर्फ इसमें ब्रश मारना, अगर नहीं हो तो फिर सोल्डिंग आयरन से भी साफ़ कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल साफ़ है। पानी के जाने की वजह से एक प्रिंट देखिए थोड़ा सा गला हुआ है। देखिए मैं अब दूसरा सॉकेट ले रहा हूँ। यहाँ पे रखना और ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस आयरन एक तरफ सिर्फ रखना है। जैसे रखिएगा वो सीधा बैठ जाएगा। देखिए बैठ चुका है। अब इधर दूसरा साइड भी मैंने रखता हूँ। देखिए ये भी बैठ चुका है। बस पांचों प्रिंट जो है, इनके पांचों प्रिंट को सही तरीके से जम करना, ताकि सॉफ्टवेयर अगर चढ़ने की ज़रूरत पड़े तो आराम से चढ़ सकता है। अगर आप दो ही प्रिंट जाम करते हैं तो सिर्फ चार्जिंग काम करेगा, उनका डाटा सपोर्ट नहीं करेगा। देखिए मैं दिखा रहा हूँ, अब लग चुका है। बहुत जल्द ही लग जाएगा, नहीं कोई देर नहीं। 1 मिनट से भी कम समय में आप लगा सकते हैं। बस दोनों तरफ सही से जाम करना है, पांचों प्रिंट को जाम करना है। देखिए मैं सेट करके आपको बताता हूँ। मैंने शुरू से खोलने की वीडियो इसलिए मोबाइल नहीं दिखाई कि तो कोई भी मतलब जो थोड़ा सा जानता भी वो मोबाइल को खोल लेगा। बस लगाने का मैं तरीका समझाता हूँ कि अच्छा तरीका से कैसे लगाया जाए। देखिए मैं अब इसको सेट कर रहा हूँ। ये मेरा जो चार्जिंग कनेक्टर है उसको लगा चुके हैं। देखिए मैं अब चार्जिंग में लगा रहा हूँ। देखिए चार्जिंग पिन मेरा कनेक्ट हो गया और चार्जिंग भी ले लिया। देखिए नीचे भी लिखा हो रहा है चार्ज हो रहा है। देखिए सिर्फ यही ध्यान रखना है कि पांचों प्रिंट लगाने के समय एक आपस में सटे नहीं, शॉर्ट नहीं हो। अगर शॉर्ट बताता है तो लाइट वाला चार्जर लगा के जैसे यहाँ चार्जिंग पिन पे लगाइएगा तो चार्जर की जो लाइट है वो ऑफ हो जाएगा, कहीं भी सटा रहेगा माइनस प्लस इनका। तो मैं दोबारा दिखा रहा हूँ, चार्जिंग लेके बिल्कुल कंप्लीट है। अब देख सकते हैं। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।